अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं सलीम अहमद और आप मेरे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं सिटी आर्ट। दोस्तों आज हमारे पास एक अजीब व गरीब फॉल्ट आया है। गाहक से कोरे है, इसके अंदर कस्टमर बहुत ज़्यादा परेशान है और इसको आवाज़ को लेकर कस्टमर कई जगहों पर गया है। तो वो गाड़ी अब हमारे पास आई है फॉल्ट को डायग्नोस करने के लिए। तो हमें उसका आवाज़ डायग्नोस करनी है कि आवाज़ किस चीज़ की है, आया मैं इसमें क्या काम करूं क्या काम नहीं करूं। तो पहले ही कस्टमर बहुत पैसे लगा चुका है इसके अंदर, जनरेटर के बेरिंग वायरिंग और भी बहुत सारी चीज़ें उसने डाली हैं। तो वो परेशान होकर यहाँ आया। देखते हैं कि इसके अंदर क्या मसला है, हमें भी वो फॉल्ट मिलता है नहीं मिलता है। चलिए गाड़ी की तरफ और आपको दिखाते हैं कि फॉल्ट किस तरीके से डायग्नोस किया जाता है। दोस्तों हम गाड़ी की तरफ आ गए हैं और ये हमारी गाड़ी है। गाड़ी ये खड़ी हुई है। गाड़ी स्टार्ट करो बेटा। गाड़ी ये स्टार्ट हो गई है और अगर शायद की आवाज़ सुन रहे हो, लग तो ऐसा रहा है जैसे कोई जनरेटर आवाज़ हो, लेकिन ये जनरेटर के बेरिंग डलवा चुके हैं, अंदर टाइमिंग का बेरिंग भी डलवा चुके हैं। ऐसा लग रहा है कि जैसे बूस्टर एयर ले रहा है कहीं से। हम देखते हैं इसके बूस्टर का पाइप निकाल के इसको बंद करके देखते हैं। महसूस से ऐसा हो रहा है जैसे बूस्टर वगैरह एयर ले रहा हो। आवाज़ यकीन है आपको आवाज़ ही आ रही होगी। बहरहाल इसका बूस्टर का पाइप निकाल के देखते हैं आवाज़ ख़त्म होती है या नहीं होती है। दोस्तों हमने बूस्टर का पाइप निकाल लिया है, लेकिन आवाज़ इसकी वहीं की है। कोई बूस्टर की तरफ से आवाज़ नहीं आ रही है। तो महसूस ऐसा ही हो रहा है जैसे कहीं से तेल ले रही है, कोई प्रेशर कहीं से लीक हो रहा है इसका। तो देख रहा हूँ इसको, दोबारा हम बूस्टर का पाइप लगा देते हैं। आवाज़ मुस्तकिल आ रही है। आवाज़ मुझे ऐसा महसूस हो रही है कि जैसे ये एयर की आवाज़ है, बेरिंग की आवाज़ है तो खैर टिपिकल आवाज़, क्योंकि मेरे अपने तजर्बे के हिसाब से ये कहीं से एयर वगैरह ऐसी ले रही है जो शायद जो है ना। फिर इसको देखते हैं दवा। आवाज़ इधर से ही कहीं से महसूस हो रही है। दोस्तों हमने ये पाइप निकाला है, इसका भी आवाज़ जो है इसकी ख़त्म हो गई है। लगाते हैं दोबारा पाइप। तो पाइप लगाते आवाज़ दोबारा शुरू हो गई। मुझे तो ऐसा लग रहा है कि ये ख़राब है इसका। ये कनेक्शन भी उल्टे हो सकते हैं। ये तो मुआवजा हो गया। इसके पाइप इसके गलत लगे हुए थे मेरे ख्याल से। ये ले रही थी गाड़ी में। थोड़ा AC ऑन करके दिखाओ।
ये एसी का हैंडलर अब है, देखो उसका आरपीएम भी बढ़ रहा है एसी के ऊपर। ये काम कर रहा है यहाँ पे। बंद करो एसी, एसी ऑन करो। देखो एसी ऑन कर रहे हैं, ये काम कर रहा है। ये फिर इसके पाइप का कनेक्शन जो है इसके उल्टे लगे हुए हैं, जिसकी वजह से ये सारी आवाज़ आ रही थी। मसला छोटा सा था और इन्होंने जो है कई जगह पे पैसे बर्बाद किए हैं। बहरहाल काम तो काम होता है। तो दोस्तों, मेरा वीडियो बनाने का सिर्फ ये मकसद होता है कि छोटे छोटे से मसले होते हैं और मसलों की वजह से कस्टमर जो है कई इसके अंदर खर्चा कर देता है। तो मशीनी कसाब से चाहिए ज़रा तसल्ली से अफ़ाम और तफ़हीम से फाड़ के फ्रेश करें। छोटा सा मसला था इसका, जो है किसी ने पाइप इसको बदली करके लगाए हुए थे, पाइप मैंने सीधी करके लगाया और ये आवाज़ जो है इसकी बिल्कुल ख़त्म हो गई। तो दोस्तों, मेरी बस इतनी मेरी वीडियो थी। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो उसको लाइक कर दें, और आप मेरे चैनल पर नए हैं तो उसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को लाजमी प्रेस कर लें ताकि मेरे आने वाली वीडियो आपको पर वक्त हासिल हो सके। अस्सलाम वालेकुम।